ਸ਼ੰਭੂ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ 5 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਲਗਾਤਾਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਨੇ ਮੋਰਚਾ ਗੱਡਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਬੜੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਵੀ ਚੱਲੀਆਂ ਅਥਰੂ ਗੈਸ ਦੇ ਗੋਲੇ ਵੀ ਚਲਾਏ ਗਏ ਪਰ ਸਿੰਘ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਹਟੇ ਨੇ ਨੇ ਨਾ ਹੀ ਕਦੇ ਹਟਣਗੇ ਅੱਜ 5ਵੇਂ ਦਿਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਬੈਠਕ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਨਤੀਜਾ ਅੜੀਕ ਰਹੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਕਿਸਾਨ ਕਿ ਆਖਰ ਨਤੀਜਾ ਨਿਕਲਦਾ ਕੀ ਹੈ ਖਾਲੀ ਪੰਜਾਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਿਮਾਚਲ ਤੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ इस जत्थेबंदी पहुंच रहे हैं हिमाचल के साथ कुछ कार्यकर्ता कुछ किसान भाजपा ने वो अब हिमाचल तो भी आए हैं मेरे हिमाचल तो आए हुए तो किसान खड़े ने कहना चाहते हो जी मेरा नाम जगदीश ठाकुर है और मैं हिमाचल प्रदेश से हूँ जिला मंडी से हूँ मैं भी इस आंदोलन का हिस्सा बनने यहाँ पर आया हूँ इससे पहले भी मैं तेरह महीने इस आंदोलन में रहा हूँ उस दौरान भी हमने कई साथियों को खोया है सात सौ से आठ सौ किसानों की शहादत हुई है साठ हजार लोगों के ऊपर जो है सरकार ने पहले भी एफ दर्ज की है हमारे उस दौरान भी कई लोग जेलों में गए हैं और बहुत प्रताड़ना झेली हुई है और इतना लंबा आंदोलन संसार का इतना सबसे लंबा आंदोलन तेरह महीने जो है किसानों ने चलाया है उसके बाद जो है सरकार झुकी है और सरकार ने जो तीन काले कानून थे उसने हम वापस लिए तेरह महीने लगा दिए जिसमें हमने कई साथियों को खोया और जो किसानों की जो मांगे थी उसको माना तब जाके वो आंदोलन खत्म हुआ था अब आंदोलन को दो साल से भी ज्यादा समय हो गया और सरकार ने जो किसानों की जो मांगे थी अभी तक जो है वो पूरी नहीं की और किसान को मजबूर होकर दोबारा जो है आंदोलन करना पड़ रहा है किसान यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ कैसी स्थिति है और कैसा माहौल है जबकि किसान बड़े शांतिपूर्वक तरीके से दिल्ली जा रहा था अपनी बात रखने के लिए अपनी मांगों को पूरा करवाने के लिए जा रहा था लेकिन सरकार ने आप देख सकते हैं यहाँ पर पांच पांच छह छह लेयर में बैरिकेड्स लगा दिए और किसानों को रोका यहाँ पर और रोका ही नहीं उसके बावजूद सरकार ने जो किसान थे उनके ऊपर गोलियां दागी आंसू घास के गोले दागे और जिसमें हमारे सैकड़ों साथी 200 से 400 के आसपास जो हमारे साथी हैं वो घायल हो गए कईयों की आंखें चले गई बाजू चले गए टांगे चले गई और दो दिन पहले हमारा एक साथी जो है ज्ञान चंद जी यहाँ शहीद हो गए और जिस तरह से सरकार जो है वार्ता का जो एक दिन दो दिन तीन दिन जैसे वो चला हुआ है मुझे नहीं लगता क्योंकि ये सरकार जो है ये बहुत ही जुमलेबाज है और बहुत झूठ बोलती है और गिर -गिर की तरह रंग बदलती है पहला ऐसा प्रधानमंत्री है जो बहुत बड़ा बेहरूपिया है और लोगों को ऐसे उलझाता है अगर इनको कुछ करना होता अर की इनकी मनसा ऐसी होती किसानों के प्रति तो ये इस तरह का व्यवहार यहाँ नहीं करते अभी क्या लग रहा है क्योंकि आज पांच बजे

इस देश में साठ से सत्तर परसेंट किसान है जो खेती करता है और किसानों ने दिखा भी दिया ये मैं तो पंजाब के लोगों को सल्यूट करना चाहता हूँ कि जितनी बहादुरी से पहले भी इन्होंने बड़े अत्याचार किए किसानों को जो है मीडिया के माध्यम से जो हमारा नेशनल मीडिया है जो बिकाऊ मीडिया उससे माध्यम से ये कहा गया जब आंदोलन स्टार्ट हुआ कि आतंकवादी है खालिस्तानी है माओवादी है टुकड़े टुकड़े गैंग है जीबी है पर जीबी है इस तरह की संज्ञा दी गई लेकिन किसान जो है पूरी हिम्मत के साथ पूरी लगन के साथ जुड़ा रहा और मैं पंजाब के लोगों को फिर सलूट करना चाहता हूँ हरियाणा के लोगों को भी सलूट करना चाहता हूँ उन्होंने पिछले आंदोलन में पूरे हिंदुस्तान के किसानों को इकट्ठा किया और तब जाके जो है सरकार झुकी थी अच्छा क्या लगता है जो अभी जो देख रहे हैं जो लोग चेहरे जो हैं क्या लगता है कि आपको उग्रवादी हैं जो एक तरफ लंगर लगा रहे हैं दूसरी तरफ हर तरह का जो है खाने पीने का इन लोगों के लिए उनके लिए कोई नहीं है वो गुरु का लंगर लगा रहे हैं कोई भी आए उसमें सभी को लंगर खिला रहे हैं और इसे कहा जा रहा है ये जो सरकार है ये इनका अगर आप इतिहास पूछें पीछे का जो आज इस सरकार में ये कभी भी हिंदुस्तान के देशी नहीं रहे हैं अंग्रेजों के टाइम से ही लेकर ये सावर की ओलादे हैं इन्होंने जो हिंदुस्तान के में जो अंग्रेजों के साथ लड़ाई हुआ कहीं भाग नहीं लिया ये तो ये तो वो लोग हैं जो हिंदुस्तान के झंडे को नहीं मानते थे इन्होंने बावन साल तक जो है अपने कार्यालय में हिंदुस्तान का झंडा नहीं लगाया ये वो लोग हैं इन लोगों से क्या उम्मीद की जा सकती है ये लोग तो वो लोग हैं ये कभी भी न शिक्षा की बात करते हैं न महंगाई की बात करते हैं न रोजगार की बात करते हैं न स्वास्थ्य की बात करते हैं ये तो वो लोग हैं जो पिछले सत्तर सालों में जो सरकारों ने कमाया था जो इंस्टीट्यूशन खोले थे इन्होंने सब कुछ बेच दिया रेल बेच दी सेल बेच दी बेल बेच दी मारुति बेच दी बी एस एन एल बेच दिया एल आई सी बेच दी धरती बेच दी आसमान बेच दिया काश बेच दिया इन्होंने छोड़ा क्या है ये तो बेचने में लगे हुए हैं अपने उद्योग मंत्री मित्रों के लिए ये जो है काम कर रहे हैं ये थे हिमाचल के किसान जो आज डटे हुए हैं पंजाब के किसानों से दिल्ली कितनी दूर दिल्ली तो कोई दूर नहीं है ਇਹਦੇ ਬੈਰੀਅਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਿੱਲਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇਹ ਕੋਈ ਓਖੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਕਿੱਦਾਂ ਗੁੱਡਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਜੀ ਪੜਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨੇ ਪੜਦੇ ਨਹੀਂ ਸਭ ਪੜਦੇ ਕੀ ਦੀ ਅਡੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਬਸ ਫੈਸਲੇ ਦੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਹੱਕ ਚ ਨਾ ਆਇਆ ਹੱਕ ਚ ਨਾ ਆਇਆ ਜੀ ਫਿਰ ਪੜਦਾਂਗੇ ਜੀ ਜਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾਂਗੇ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਆਗੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਧਰਨਾ ਚੱਕ ਲਓ ਫਿਰ ਫੈਸਲਾ ਜੇ ਮੰਗਾ ਮੰਨ ਕੇ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਤਾਂ ਹੀ ਚੱਕਾਂਗੇ ਨਾ ਰਿਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਟਨ ਨਾਲ ਰਿਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਿਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਪੜਾਈ ਛੱਡ ਕੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਹਾਂਜੀ ਆਪਣੇ ਦੇ ਫੇਰ ਨੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਡਟੇ ਹੋਏ ਡਟੇ ਬਿਲਕੁਲ ਫੇਰ ਮੋਰਚਾ ਫਤੇ ਫਤੇ ਜੀ ਫਤੇ ਕਰਕੇ ਜਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਉਮਰਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਉਰੇ ਆਏ ਹੋ ਨੇ ਦੇਖੋ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਆਪਣੇ ਮਾਪੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਿ ਮਾਪੇ ਆਕਸਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਅਥਰੂ ਗੇ ਦੇ ਗੋਲੇ ਆ ਆਪਣੇ بڑے بڑے ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਰੋਕਦੇ ਨੇ ਪਰ ਇਹ ਸਿੰਘ ਸਹਿਬਾਨ ਆਪਣੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਮੈਗੀ ਗੇਮ ਅਜਲੇ ਤੋਂ ਗੇਮ ਅਜਲੇ ਤੋਂ ਆਇਆ ਕਿੱਥੇ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਮੋਰਚੇ ਮੋਰਚੇ 'ਚ ਮੋਰਚੇ ਫੜੇ ਕਰਨੇ ਆ ਫਿਰ ਹਾਂਜੀ ਅੱਛਾ ਡਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅੱਗੇ ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਡਰਦਾ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਬੱਚੇ ਬਿਲਕੁਲ ਹੌਸਲੇ ਬੁਲੰਦ ਨੇ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਕਿਸਾਨ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਲੋਕ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਪੰਜ ਪੰਜ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪਰसों ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਲਾਈਵ ਦਿਖਾਇਆ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਪਬਲਿਕ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ 7-8 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੱਕ ਦੂਰ ਦੂਰ ਲੈਣਾ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ